एक गांव में एक बड़ा सा आम का पेड़ था। उस पेड़ पर ढेर सारे कबूतर रहते थे। सुबह होते ही सब चहचहाते, उड़ते और पेड़ के नीचे बैठे किसान के दाने चुगते। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ की डालियां हिलने लगी, घोंसले टूटने लगे, सब कबूतर डर गए। तभी एक बड़ा कबूतर बोला, डरो मत, हम सब मिलकर अपना घर फिर से बनाएंगे। आंधी थम गई और सब ने मिलकर अपने घोंसले फिर से बना लिए। कुछ ही दिनों में आम का पेड़ फिर हरा भरा हो गया और उसकी शाखाओं पर कबूतरों की चहचहाहट गूंजने लगी। अंत में जहां एकता होती है वहां कोई आंधी नुकसान नहीं कर सकती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।